ट्रांसमिशन लाइन में इंसुलेटर होस्टिंग विंच मशीन के द्वारा देखिए कैसे किया जा रहा है। एक साइड का हो चुका है, एक साइड का भी बॉटम का हो गया, मिडिल का भी ऊपर ले रहा है। देखिए अभी चल रहा है। वर्कर देखिए अपने जगह में वाल पकड़े हुए हैं, विंच स्लो चल रहा है। इसी तरह से इंसुलेटर होस्टिंग किया जाता है। दोस्तों लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।